और कक्षा 10वीं का छात्र आप सभी के समक्ष माँ के ऊपर एक छोटी सी कविता प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। गिनती नहीं आती मेरी माँ को यारो, मैं एक रोटी मांगू वो दो ही लाती है। जन्नत के हर लम्हों का दीदार किया था जब माँ ने गोद में उठाकर प्यार किया था। हिसाब लगा के देख लो, दुनिया के हर रिश्ते में कुछ अधूरा कुछ आधा निकलेगा। एक माँ ही है इस धरती पे जिसका प्यार औरों से 9 महीना ज्यादा निकलेगा। मैंने घर का एक एक अलमीरा छान मारी लेकिन मुझे माँ का वो सपना ना मिला जो कहीं रह के टूट गया था। मैंने एक एक कपड़ा छान मारा लेकिन मुझे माँ का वो आंसू ना मिला जो किसी रात किसी तकिए में लिपट के सूख गया था। मोहब्बत की हथेली पे सबसे पहले माँ का नाम आता है, क्यों ना आए। मोहब्बत का असली मतलब तो शायद उस दिन पता चला जिस दिन एक प्लेट में मिठाई के 2 टुकड़े और हमारा 3 का परिवार। मुझे मीठा पसंद नहीं, माँ यही कहती हर बार। वो उतना ही मुस्कुराई जितना उसका दिल दुखा था। भले ही झूठी है मेरी माँ लेकिन कायनात का हर सुख उसके सजदे में झुका था। सैकड़ों बार सुनी है ये कहानी कि खुदा हर जगह नहीं होता इसलिए उसने माँ बनाई, लेकिन आगे की कहानी किसी ने नहीं सुनाई, आज मैं सुनाता हूँ। ऐसा नहीं है कि माँ को बनाकर खुदा ने कोई जश्न मनाया, बल्कि सच तो ये है कि वो बहुत पछताया। उसका एक एक हुनर किसी और ने चुरा लिया और वो कुछ न कर पाया। खुदा का काम था बरकत, वो माँ करने लगी। खुदा का काम था इबादत, वो माँ करने लगी। खुदा का काम था हिफाजत, वो भी माँ करने लगी। देखते ही देखते उसकी आंखों के सामने कोई और परवरदिगार हो गया। वो बहुत मायूस हुआ, बहुत पछताया, क्योंकि माँ को बनाकर आज वो भी बेरोजगार हो गया। धन्यवाद।